हम झुकने वाले नहीं। अंधेरों से लड़कर हम उजाले लाने वाले, यही जो धक्के बैठ गए वो मंजिल पाए कैसे। पसीने की बूंदों से हम सपने सींचने वाले, यही वक्त बदलेगा, हालात बदलेंगे, जो कल था ख्वाब आज वो बात बनेंगे। हम आए हैं कुछ कर जाने इस मिट्टी को फिर